अस्सलाम वालेकुम भजन, ये हैं 5 बच्चे, ठीक है ना। 2,25,000 रुपये के, 45,000 रुपये के। आपने बोला साबर भी वीडियो शेयर कर दें, ये मुझे जल्दी बताएं, ये ना फिर सेल हो जाए। बकरे माशाल्लाह 5 डबल हड्डी के हैं, ठीक है ना। बाकी ये अभी कार को करवा देंगे इंशाल्लाह ताला, आपको मिल जाएंगे शाम तक या सुबह तक। अगर आपने आना है ना, अभी रवाना हो जाए। ऑनलाइन पे चाहिए तो व्हाट्सअप पे अभी पेमेंट कराएं, मैं लोड करता हूँ इंशाल्लाह ताला। ये जवाब दें मुझे, अगर लेना है ठीक है, नहीं लेना कोई मसला नहीं है। भजन कस्टमर बहुत हैं, ये अभी बिक जाएंगे।